वेलकम बैक डियर स्टूडेंट्स, हमारा टाइपिंग टेस्ट जारी है जी। बेटा आप अपना तारफ़ करवा दें। मेरा नाम मोहम्मद शहरोज है। मोहम्मद शहरोज़। शहरोज़ पहला टेस्ट है अभी टाइपिंग का आपका। यस सर। अच्छा, एक क्वेश्चन भी आपसे पूछना है। जी। आप मुझे बताएं कि कंप्यूटर को किसने इन्वेंट किया है? चार्लिस बेबेज। चार्ल्स बेबेज। शाबाश, ठीक है, स्टार्ट करें बेटा। वेरी गुड। दोबारा रीसेट कर लिया है, चले। यस, ये स्कोर है आपका 34 बेटा। 34 तो कम स्कोर है। इस हिसाब से आपका 30 से ऊपर, 40 से कम, तो आपको 25 में से 15 नंबर दिए जा रहे हैं बस। ठीक है, ओके जी, थैंक यू।